दोस्तों, यह टकला बॉल को बाल्टी के नीचे छुपाकर कहता है, अब बताओ बॉल कौन सी बाल्टी में है। तब लड़का, मैं इस बाल्टी पर 5000 लगाता हूँ। फिर एक एक करके 3 लड़के इस बाल्टी पर पैसे लगा देते हैं। तब पीछे खड़ा आदमी कहता है, बॉल उस बाल्टी में नहीं, बॉल इस बाल्टी में है। तब लड़के उस आदमी की बात को इग्नोर करके गेमर को वह बाल्टी खोलने को कहता है। फिर जब बाल्टी उठाता है तो वह तो खाली होती है। तब आदमी कहता है, अगर तुम मेरी बात मान लेते तो आज तुम्हारे भी पैसे डबल हो जाते। फिर आदमी उन्हें दूसरी बार गेम खेलने को कहता है कि आप पैसे लगाओ, मैं आपको गेम जिताऊंगा। फिर आदमी के कहने पर लड़के बाल्टी पर पैसे लगा देते हैं और वाकई में जीत जाते हैं। इधर आदमी जल्दी से वहां से निकल लेता है। तब लड़के, ये भाई साहब एकदम से कहां चले गए। तब टकला, वो आदमी बहुत बड़ा जादूगर है, दुनिया के सारे अमीर लोग उसी से अमीर बने हैं। फिर लड़के लालच में आकर उसके पीछे जाने लगते हैं। असल में टकला उसके साथ मिला होता है। फिर लड़के आदमी से जाकर कहते हैं, बाबा हमें भी अमीर बना दो। तब आदमी, हाँ पर तुम अपने सारे पैसे मेरे पास लेकर आओ, फिर मैं उन पैसों को डबल कर दूंगा। फिर सभी लालच में आकर जल्दी से पैसे लेकर आ जाते हैं। तब आदमी, बैठो पहले तुम ठंडा तो पी लो, फिर अमीर बनाता हूँ। पर अब आगे जो हुआ देखने से पहले तुम लड़कियों को तो भर भर कर लाइक करते हो। आज देखता हूँ कौन कौन अपनी माँ के लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में आई लव यू माँ लिखता है। फिर लड़के ठंडा पीते हैं तो बेहोश हो जाते हैं। फिर आदमी पैसा लेकर भाग जाते हैं।